आपका क्वेश्चन है, क्या चाइना के लोग इंसानों को भी खा जाते हैं? ऑप्शन ए, हाँ खा जाते हैं। ऑप्शन बी, नहीं खाते हैं। ऑप्शन सी, केवल जानवरों को खाते हैं। डी, इनमें से कोई नहीं। जिसको आंसर पता है वीडियो पॉज करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर दें। जिसको इस क्वेश्चन का आंसर पता हो कमेंट बॉक्स में आंसर दें, और जिसको नहीं पता है आंसर जानने के लिए कमेंट बॉक्स चेक करें।